إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة وقال عز من قائل واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه أبو هريرة رضي الله تعالى عنه قال عليه الصلاة والسلام لا تقوم الساعة حتى يتقارب الزمان حتى تكون السنة كالشهر ويكون الشهر كالجمعة وتكون الجمعة كاليوم ويكون اليوم كالساعة وتكون الساعة كاحتراق السعفة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم رواه الإمام أحمد وصححه الألباني رحمه الله تعالى رضوان اسلام دیر الملی بھائیوں نوجوان دوستوں احباب بزرگوں قابل احترام ماں اور بہنوں عزیز بچوں اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو نظام اس دنیا میں ہے وہ زمان اور مکان کا نظام ہے وقت گزرتا ہے اور یہ وقت گزرتے گزرتے ایک دن وہ بھی آئے گا جسے قرآن کریم میں بار بار قیامت اور اس کے بہت سارے ناموں سے یاد کیا جاتا ہے قیامت کبری ہے جسے ہم اور آپ جانتے ہیں جب ایک ساتھ میں سارا نظام درہم برہم ہو جائے گا اور ایک وہ قیامت ہے جو ہماری اور آپ کی الگ الگ آتی ہے جس کی موت ہو گئی اس کی قیامت آ گئی کل من مات فقد قامت قیامتہ جیسے کہ اہل علم لکھتے ہیں جس کی بھی موت ہو گئی اس کی قیامت آ گئی تو ایک تو قیامت کبری ہے بڑی قیامت جس میں سارا نظام اکٹھا درہم برہم ہو جائے گا اور قیامت کا جو منظر کھینچا گیا ہے بیان کیا گیا قرآن کریم کے اندر اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے اندر وہ ساری چیزیں اس وقت پیش آئیں لیکن یہ قیامت صغری چھوٹی جو قیامت ہے وہ آتی رہتی ہے ہم صبح و شام اپنے کاندھوں پر اٹھا کر اپنے قریبیوں کو دور والوں کو مسلمان بھائیوں کو بہنوں کو پڑوسیوں کو اپنے کاندھوں پر اٹھا کر قبرستان لے کر کے جاتے ہیں نماز جنازہ پڑھ کر کے اسے دفن کر کے آتے ہیں یہ قیامت صغرا ہے جو صبح شام ہم اور آپ اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں اور اس کی زد میں کوئی بھی کسی بھی وقت آ سکتا ہے میرے بھائیوں یہ دنیا کا سب سے اہم سبق ہے جسے ہم اور آپ کو ہمیشہ یاد کرنا چاہیے سال گزرا ہے نیا سال شروع ہوا ہے اس پر بہت ساری باتیں آپ نے سنی ہیں جشن منانے وغیرہ کا تذکرہ بھی آپ نے سن لیا ہے اور بہت ساری باتیں آ چکی ہیں اسے ہٹ کر کے ان ساری باتوں سے فارغ ہو چکے ہیں جو اصل مضمون ہے جسے ہمیں اور آپ کو خاص طور پر یاد رکھنے کی ضرورت ہے اگر یہ سال گزرتا ہے نیا سال آتا ہے تو یہ سال کی بات ہی نہیں سیکنڈ گزرتا ہے اگلا سیکنڈ آتا ہے اس کے بعد والا سیکنڈ ایسے ہی منٹ کا مجموعہ اکٹھا ہو جاتا ہے سیکنڈوں سے اور ایک منٹ کے بعد اگلا منٹ اور پھر اس طرح سے سلسلہ گزرتا ہے گھنٹے کے بعد دوسرا گھنٹہ پورا دن اس کے بعد ہفتہ مہینہ سال اور اس کے بعد کئی سال انسان کی زندگی کے گزر جاتے ہیں یہ جو مرور ایام ہے صبح و شام کا آنا جانا اختلاف اللیل والنہار اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا دن اور رات کا آنا جانا گردش لیل و نہار یہ ہمیں بہت کچھ سبق دے رہے ہیں مجھ کو بہت کچھ پیغام دے رہے ہیں ہمیں اس پیغام کو یاد کرنے کی ضرورت ہے ورنہ یہ سب مبارکبادیاں تحفے تحائف کا تبادلہ یہ کتنا بدعت ہے حرام ہے اور شرک کے درجے تک پہنچتا ہے یہ ساری باتیں تو خیر میرے بھائیوں ہر وقت آتی ہیں جاتی ہیں لیکن اگر ہم کچھ سوچنا چاہتے ہیں سمجھنا چاہتے ہیں کسی وقت کے ختم ہونے سے اور اگلے موقع کے شروع ہونے سے تو ہمیں یہ سبق لینے کی ضرورت ہے کہ ہم یہ سوچیں کہ یہ جو وقت گزر رہا ہے اسی وقت کا نام ہماری زندگی ہے اسی سال کے گزرنے کا نام ہماری عمر ہے اسی مہینے کے گزرنے کا نام ہماری زندگی کا میرے بھائی ہماری زندگی کی مدت ہے سرمایہ اور یہ وقت گزر رہا ہے تو ہماری عمر گزر رہی ہے ہماری زندگی کٹ رہی ہے
जो उम्र अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जो अजल हम लेकर के आए उसमें कमी होती जा रही है, और कमी होने का मतलब यह है कि फुर्सत अमल कम होता जा रहा है, अमल सालेह की अदायगी का मौका सिमटता चला जा रहा है मेरे भाई। और ऐसे भी ये मसला बड़ा अजीब गरीब है कि जब हमें नहीं मालूम है कि हमारा अजल कब तक रहेगा, हमारी जिंदगी कब तक रहेगी, तो ऐसे भी हमें फिक्रमंद रहने की जरूरत है। लेकिन हम कोताह फिक्र हैं, हमारी सोच बहुत महदूद है, हम इस दुनिया की आखिरी जिंदगी में इस तरह से दिल लगा लेते हैं और यहाँ के हालात में ऐसे मशगूल हो जाते हैं इसे फरामोश कर देते हैं कि मौत भी आएगी, अल्लाह तबारक व तआला के सामने पेशी भी होगी, सामना भी होगा, फरामोश कर देते हैं। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, कुरान करीम की आयत करीम हमने आपके सामने पढ़ी है, अल्लाह तबारक व तआला उसके अंदर फरमाता है वत्तकू यौमन तुरजऊन फीही इला अल्लाह थुम्म तुवफ्फा कुल्लु नफ्सिम मा कसबत वहुम ला युज़लमून। उस दिन की आमद से डरो, उस दिन का सामना करने से डरो, उस दिन की पेशी से अल्लाह तबारक व तआला के सामने खड़े होने, मुहासबा किए जाने, जवाब देने से डरो, डरो, तुम्हें डरने की जरूरत। वत्तकू यौमन, उस दिन से डरो। किस दिन की बात करते हैं, कौन सा दिन? ये दिन जो आते जाते हैं ये तो जाते रहेंगे, लेकिन वो दिन आएगा इन सारे दिनों के गुजरने के बाद जिसे हकीकत में जिसमें डरने की जरूरत है, फिक्र करने की जरूरत है। तो उस दिन से डरो, तुम जाओ नफी ही अल्लाह, जिस दिन तुम सब के सब अल्लाह तबारक व तआला की तरफ लौटाए जाओगे, पलटाए जाओगे, सब अल्लाह तबारक व तआला की तरफ पलट जाएंगे। हम लोग जब किसी की मौत होती है या कोई और मुसीबत आती है तो हम पढ़ते हैं ना, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, हम अल्लाह तबारक व तआला के हैं और यकीनन हम अल्लाह तबारक व तआला के हैं और अल्लाह तबारक व तआला ही की तरफ लौटने वाले हैं। जबान से कह देते हैं लेकिन नहीं सोचते हैं हम कि क्या मतलब, क्या कह रहे हैं, किसको बता रहे हैं, अपनी जात को बताएं, अपने आप को बताएं कि लौटना है तुम्हें। जैसे ये पलट गया फला आदमी जिसकी मौत हो गई, हमने दफना दिया उसे, ऐसे हम भी पलट जाएंगे, हमें भी लौट करके जाना अल्लाह तबारक व तआला। तो हम इकरार करते हैं लेकिन इकरार जबानी करते हैं, जमा खत जबानी करते हैं, उसके लिए तैयारियां, उसके लिए मेरे भाई फिक्रमंदी, उसके लिए कोशिश, उसके लिए मेहनत, उसके लिए कुर्बानियां, ये हमारी और आपकी जिम्मेदारी असल बनती है, इसे हम फरामोश कर देते हैं। तो हम तो मोमिन हैं, ऐसे कैसे हम जबान से कहते हैं और कहते रहते हैं, एक रिवायती तौर पर तकिए कलाम के तौर पर जबान पर ये चीज आती है, इन्ना इलैहि राजिऊन। मेरे भाइयों, हम ये इकरार कर रहे हैं ईमान का कि हम पलट कर जाएंगे अल्लाह तबारक व तआला के पास, हमें रहना नहीं है दुनिया के अंदर, जैसे ये गया फला गया फला गया ऐसे हम भी चले जाएंगे। तो हमें उस बात का इनाम है हमारी इस दुआ के अंदर कि हम अल्लाह तबारक व तआला की तरफ पलट करके जाने वाले हैं, इसका मतलब हमें तैयारी करनी चाहिए, हमें अमल सालेह करना चाहिए तेजी के साथ, जल्द से जल्द अमल सालेह का ज़खीरा इकट्ठा कर लेना चाहिए, न जाने कब मौत का फरिश्ता आ जाए और फिर उसके बाद हमारी जिंदगी हमारे हमारे हमारी तमन्नाओं के मुताबिक, हमारी आरज़ुओं के मुताबिक हमें मौका न दे और हम अल्लाह तबारक व तआला का सामना करने लगे। तो अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करें कि अल्लाह तआला इस तरह से मुरूर अय्याम, दिन, घंटे, मिनट, सेकंड, साल और सालहा साल के गुजरने से हमें यह सबक लेने की अल्लाह तबारक व तआला तौफीक अता फरमाए कि हमें इसे सबक क्या लेना है, हमें करना क्या है। साल गुजर गया, 22 गया, 23 शुरू हो रहा है, ये भी चला जाएगा, 24 भी आएगा, 25 भी आएगा, अल्लाह तबारक व तआला जब तक चाहेगा दुनिया कायम रहेगी और उसके बाद दुनिया फना हो जाएगी, न जाने कब से दुनिया कायम है, न जाने कब तक कायम रहेगी। लेकिन मेरे भाइयों, हमारी अपनी अजल का पता नहीं है, इसलिए हमें वक्त तैयार रहने की जरूरत है। तो ये सबक हमें लेना है कि ये वक्त का गुजरना हमें पैगाम दे रहा है कि तुम्हारी उम्र जा रही है और तुम धीरे धीरे मौत से करीब हो रहे हो, नियामत से करीब जा रहे हो, अल्लाह तबारक व तआला के सामने बातपूछ के लिए तुम्हें खड़ा होना होगा, उसके लिए तुमने क्या तैयारी कर रखी है उसकी फिक्र करो, अपनी जिंदगी का जायजा लो, पिछला साल तो गया है, जायजा लेकर के देखो कि तुमने क्या अच्छा बुरा किया उसके अंदर, और उसके मुताबिक फिर आइंदा साल, ये जो साल शुरू हुआ है इसके लिए मंसूबाबंदी करो, प्लान करो, सोचो या गलतियां की उसकी तलाफी कैसे करोगे, अच्छाइयां की है तो उसमें मजीद इजाफा कैसे करोगे, अल्लाह तबारक व तआला की तौफीक मांगोगे और मांग करके अपनी जिंदगी को नेक बनाने की कोशिश करोगे, ये हमारी और आपकी फिक्र करने की जरूरत है। मेरे भाई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबारक ने फरमाया, उस दिन से डरो जिस दिन तुम अल्लाह तबारक तआला की तरफ लौटाए जाओगे, थुम्मा तुवफ्फा कुल्लु नफ्सिम मा कसबत, और हर नफ्स को, हर जान को, हर शख्स को उसके किए का पूरा पूरा बदला दे दिया जाएगा, पूरा पूरा तुवफ्फा, पूरा पूरा बदला दे दिया जाएगा, मा कसबत, जो कुछ भी किया होगा उसने, कसबत खैरन औ शर्रन, अच्छा किया होगा या बुरा किया होगा, उसको उसका पूरा पूरा बदला दे दिया जाएगा और तुम पर कोई जुल्म नहीं किया जाएगा, कोई जुल्म नहीं होगा। अल्लाह तबारक व तआला का फैसला आदल के दरमियान, आदल और ऐसे ही मेरे भाइयों
जिसको कहते हैं ना अल्लाह तबारक व तआला का फैसला जुल्म से बिल्कुल खाली, जुल्म से बिल्कुल खाली है, या तो उसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला का फजल है या अदल है, इसके सिवा कुछ भी नहीं। जिनको अल्लाह तबारक व तआला जन्नत और जन्नत की बेशुमार नेमतें अपनी रिजामंदी और अल्लाह तबारक व तआला का हर तरह का छोटा बड़ा फजल अता फरमाता है, वो अल्लाह तबारक व तआला का फजल है, उसका करम है, उसका एहसान है। और जिसे अल्लाह तबारक व तआला उसकी बदअमलियों पर, उसकी बदअकीदगियों पर और उसके जराइम पर सजाएं देता है या देगा क़यामत के दिन, ये भी ज़ुल्म नहीं है, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से सराफ आदल और इंसाफ है। तो अल्लाह तबारक व तआला का फैसला आदल और मेरे भाइयों फजल के बीच में, जुल्म से बिल्कुल खाली बार बार। तो बहरहाल अल्लाह तबारक व तआला से हमें दुआ करनी है कि अल्लाह ताला हमें इस तरह से मुरूर याम से ये सबक लेने की तौफीक अता फरमाए। मैं दो तीन बातें आपके सामने अर्ज करना चाहता हूँ और ये बातें खुद मैं सबसे पहले अपनी जात से कहना चाहता हूँ कि अल्लाह अज़्ज़ोजल मुझे इन बातों पर खुद कहने से के साथ ही अमल करने की तौफीक अता फरमाए, फिर बतौर पैगाम अपने भाइयों तक, अपनी बहनों तक ये बातें पहुंचाना चाहता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला हमें ये सबक लेने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। सबसे पहला जो काम है यही है कि हम ये सोचें कि दिन बहुत तेजी के साथ गुजर रहा है मेरे भाइयों। और हम हमारे बड़े बुजुर्ग भी कहते रहते हैं कि एक जमाना वो था हमारा बचपन का जब ऐसा लगता था कि वक्त में इतनी सारी बरकत है कि हम एक घंटे में इतना सारा काम कर लिया करते थे और ऐसा लगता है कि वो काम एक हफ्ते में भी हम नहीं कर पाते। तो सूरत हाल कैसी है कि वक्त बहुत तेजी के साथ गुजरता है, ये कुर्ब कयामत की निशानी है, क़यामत के करीब होने की अलामत है। ये इसका मतलब ये है तेजी के साथ। आप देखिए कब बारिश शुरू हुआ था और खत्म हो गया, 23 शुरू हो गया, 6 दिन आज निकल गए उसके। ऐसे ही दिन ब दिन तेजी के साथ मेरे भाइयों वक्त गुजर रहा है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, मुस्लिम अहमद बिन हंबल की रिवायत में हुरैरा बिन बताते हैं, आपने फरमाया था ला तक़ूमु सआतु हत्ता यतक़ारब अज़्ज़मान, क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक कि वक्त करीब करीब ना हो जाए, वक्त करीब करीब ना हो जाए मेरे भाई। उसके बाद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने मजीद तफसील बयान करते हुए इरशाद फरमाया, वक्त करीब करीब ना हो जाए यानी हत्ता तकून सनतु कशहर, यहां तक कि साल महीने की तरह ना हो जाए, वयकून शहरु कल जुमुआ, और महीना हफ्ते की तरह, जुमे की तरह यानी हफ्ते की तरह ना हो जाए, वतकून जुमुआ कल यौम, और एक जुमा यानी पूरा हफ्ता एक दिन के बराबर ना हो जाए, एक दिन की तरह ना हो जाए, वयकून यौम कल साअ, और एक दिन घंटे के बराबर ना हो जाए। थोड़ी देर के लिए, घंटा नहीं हमारा जो 60 मिनट का होता है, एक घड़ी कुछ वक्त जिसको कहते हैं, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब एक हदीस बयान फरमाई थी उस वक्त ये मिनट और सेकंड का हिसाब किताब नहीं था कि 60 मिनट का एक, 60 सेकंड का एक मिनट होता है और 60 मिनटों का एक घंटा होता है। तो साअ से मुराद एक घड़ी, छोटा सा यानी थोड़ा सा वक्त। तो आपने फरमाया यहां तक कि दिन थोड़ी देर के बराबर ना हो जाए, और अल्लाह के नबी ने फरमाया तकून साअतु का इहतिराक नहीं खजूर का पत्ता या खजूर का खोशा धूप में बिल्कुल सूख करके कड़क हो चुका हो और चिलचिलाती धूप में ऊपर आग लगा दी जाए तो कैसे वो झटके में चंद सेकंडों में जल करके खत्म हो जाएगा, वो एक घंटा या थोड़ा वक्त, थोड़ी मुद्दत जो होती है वो सेकंडों के बराबर हो जाएगी, यूं आप समझे। आपने मिसाल देकर समझाया कहतरा किस्साफा का मतलब ये होता है खजूर के जलने की तरह, खजूर की पत्ती या खोशे के जलने की तरह, यानी तेज धूप के अंदर जब वो खोशा सूखा हुआ होता है उसे हवा इधर उधर लेकर के जाती है, अगर उसमें आग लगा दी जाए तो उसके जलने में बिल्कुल देर नहीं लगेगी, यूं लगाया और जल करके वो खाकिस्तर हो जाएगा। अल्लाह के नबी ने फरमाया वो घड़ियां, वो वक्त जो है ना, एक मुद्दत, एक वकररा वक्त, वो बिल्कुल सेकंडों की तरह से गुजर जाएगा। तो जब तक ये हालात नहीं होंगे क़यामत कायम नहीं होगी, ऐसा नहीं कह सकते हम कि ये वक्त आ चुका है, लेकिन ये जरूर है कि हालात ऐसे हैं या हमें दिखाई दे रहा है कि वक्त कम होता जा रहा है, तेजी बढ़ती जा रही है, रफ्तार बढ़ती जा रही है। उलमाए मुहद्दिसीन ने, हाफिज़ इब्ने हजर ने, इमाम नववी ने और दीगर मुहद्दिसीन ने इस पर अच्छी तरह से गुफ्तगू की है, और इस वक्त के जो चोटी के उलमा आइम्मा हैं उन्होंने भी गुफ्तगू की है कि वक्त के करीब होने का मतलब क्या होता है। वक्त के करीब होने का मतलब, इसका दो मतलब, तीन मतलब भी हो सकता है, लेकिन दो मतलब ज्यादा मारूफ है, मशहूर है। एक है वक्त का सिमट जाना हिस्सी तौर पर, और एक है इसका मानवी तौर पर सिमट जाना। मानवी तौर पर का मतलब यह होता है कि फिजिकली देखने में नहीं वो कम हो जाएगा, आज भी एक हफ्ता वैसे ही 24 घंटे के 7 दिनों के बराबर है,
ऐसे ही महीना 30-31 दिनों के बराबर है, साल वैसे ही 365 दिनों के बराबर है। इसमें कोई कमी नहीं आई है कि 200 दिनों का साल हो जाए या मिसाल के तौर पर 40 मिनट का एक घंटा हो जाए, ऐसा तो नहीं हुआ। 5 दिन का हफ्ता हो जाए, ये हिस्सी तौर पर तो कम नहीं हुआ है, लेकिन मानवीय तौर पर ये कम हो चुका है और कम होता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी मानवीय तौर पर उसकी बरकतें कम हो जाती है। जितने वक्त में हम बहुत कुछ कार्य खैर कर लिया करते थे, आज उस वक्त में बरकत कम हो गई है। वक्त बहुत ज्यादा चला जाता है लेकिन हमारा काम, हमारे कामों में बरकत दिखाई नहीं देती है। ऐसा लगता है कि वक्त जा रहा है और हमें कुछ खैर नहीं मिल रहा है, भलाई हासिल नहीं हो पा रही है, हमारा काम नहीं हो पा रहा है। तो वक्त के अंदर मानवीय तौर पर कमी होती है, यानी उसकी बरकत कम हो जाती है, उसके अंदर जो खैर का पहलू कम हो जाता है। वक्त थोड़े वक्त में ज्यादा काम कर लिया करते थे माजी के अंदर, अब बहुत ज्यादा वक्त में थोड़ा काम हो पाता है और धीरे धीरे ये चीज और बढ़ती जाएगी और हालत ये हो जाएगी कि बहुत तेजी के साथ वक्त गुजर जाएगा और इंसान को महसूस होगा कि बिल्कुल वक्त में बिल्कुल बरकत दिखाई ही नहीं दे रही, ऐसी सूरत हाल हो जाएगी। तो ये बात तो कई एक मुहद्दिसीन ने कही है और हिस्सी तौर पर भी ये हो सकता है, हमारा ईमान है कुर्बे कियामत ऐसा हो सकता है कि वाकई दिन जो है ना वो उसकी मुद्दत बहुत लंबी हो जाए, बहुत कम हो जाए। ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से मुमकिन है, जैसा कि दज्जाल की हदीस से मुताल्लिक हम गुफ्तगू ये बात जानते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दज्जाल 40 दिन तक दुनिया के अंदर रहेगा। उस 40 दिन में से एक दिन किसके बराबर होगा? अल्लाह अकबर। एक दिन किसके बराबर होगा? एक साल के बराबर होगा। और एक दिन एक महीने के बराबर होगा और एक दिन एक हफ्ते के बराबर होगा। बकिया दिन तुम्हारे रेगुलर दिनों की तरह से होगा। तो आप इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब यह है कि अल्लाह तबारक व तआला को अख्तियार है, वो दिन को बहुत बड़ा भी कर सकता है, साल के बराबर भी कर सकता है। अगर बढ़ा सकता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसे घटा भी सकता है। तो निश्चित तौर पर भी कमी हो सकती है, इसमें कोई शक नहीं है, मुमकिन है एक कुर्बे कियामत ऐसा भी हो जाए। लेकिन मानवीय तौर पर वक्त के अंदर बरकत कम होती जा रही है, उसके अंदर फवाइद और जो खैर का पहलू होता था वो कम होता जा रहा है। तो बिल्कुल वाज़ह है मेरे भाइयों, खुलासा यह है कि जब ये सूरत हाल है कि दिन ब दिन वक्त की बरकतें सिमटती चली जाएंगी, कमी होती चली जाएगी और निश्चित तौर पर भी कमी आ सकती है, तो हमें ये पैगाम है कि ऐ मुसलमान, तेरा ईमान है कि तुझे मरना है, अल्लाह तबारक व तआला के सामने पेश होना है, अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल के सामने खड़े होकर के तुझे अपनी जिंदगी का हिसाब देना है। तो तुम क्यों आखिर गफलत का शिकार है? ये वक्त तेजी से गुजरता हुआ तुझे सबक दे रहा है, तुझे पैगाम दे रहा है कि तू अपनी इस्लाह कर ले, आमाले सालेह का ज़खीरा इकट्ठा कर ले, गुनाहों से तौबा कर ले, अब इसके की जिंदगी वफा न करे और तेरी सारी की सारी तमन्नाएं धरी की धरी रह जाए। तो ये सबक है, पैगाम है। और सबसे पहला पैगाम यह है कि जो वक्त गुजर चुका है, हमने उसमें क्या खोया है, क्या पाया है, उसका जायजा ले लें, अपने आप का इम्तिहान ले लें, अपने गिरेबान में झांक करके देख लें कि हमने जो वक्त गुजरा है उसमें क्या किया है, पिछले घंटे में क्या किया है अच्छा बुरा, पिछले हफ्ते में क्या किया है अच्छा बुरा, पिछले महीने पिछले साल में क्या कुछ अच्छा बुरा किया है, इसका हम खुद जायजा ले लें, देख लें। वल तंजुर नफ्सु मा कद्दमत लिगद, सोच ले हर नफ्स की कल कयामत के दिन के लिए उसने क्या भेजा है। तो मेरे भाई, हमारी और आपकी सोच ये होनी चाहिए कि हम क्या करें, अपने आप का जायजा लें, अपने गिरेबान में झांक करके देखें, ये हमारी और आपकी जिम्मेदारी है। अच्छा, उसके बाद जो दूसरा मसला है वो ये है कि हम मुस्तकबिल की प्लानिंग करें, मुस्तकबिल की मंसूबाबंदी करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस है, हम याद करें, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, बादिरु बिल आमाली फितनन काकिताइल लैलिल मुज़लिम, बादिरु बिल आमाली फितनन काकिताइल लैलिल मुज़लिम। मुसलमानों, जल्दी जल्दी नेकियां कर लो, ईमान वालों जल्दी जल्दी नेकियां कर लो, कब रिश्ते की क्यामत के हालात बन जाए, कुर्बे क्यामत के फितने रोनमा होने लगे और उसके बाद तुम करना भी चाहोगे तो नहीं कर पाओगे, हालात संगीन हो जाओगे, हालात इस तरह संगीन हो जाएंगे। युस्बिहु रजुलु मुमिनन व युमसी काफिरा व युमसी मुमिनन व युस्बिहु काफिरा। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी ने फरमाया, व यबीउ दीनहु बिअर्दिन मिन दुनिया क़लील, अल्लाह के नबी ने फरमाया जल्दी जल्दी नहीं किया कर लो, हालात तो भी अच्छे हैं, सेहत अच्छी है, तंदुरुस्ती है, सब कुछ है, मौका है, अमले साले का जखीरा इकट्ठा कर लो, अब इसके कि वो हालात आ जाएं फितनों वाले कि तुम करना भी चाहोगे तो नहीं कर पाओगे और फितने ऐसे हमला करेंगे कि आदमी सुबह मोमिन होगा शाम तक काफिर हो जाएगा, शाम को मोमिन होगा सुबह तक काफिर हो जाएगा। ऐसे अकीदे के हमले, मनहज के हमले, अफकार और नजरियात के हमले ऐसे आएंगे
कि अपने ईमान का तहफ्फुज़ करना मुश्किल हो जाएगा। और वो बातें भी याद रखें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने थी, आपने फरमाया था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और बड़ी प्यारी बात सुभान अल्लाह, आपने फरमाया था कि वक्त आएगा अस्साबिरु फीही अला दीनिही कल काबिदी अलल जमर, एक वक्त मेरी उम्मत पर ऐसा आएगा फितनों का, नाजुक हालात का ऐसा वक्त आएगा कि उस वक्त दीन पर टिके रहना, दीन पर जमे रहना आग के अंगारे पर पैर रखने से की तरह से मुश्किल हो जाएगा। आपके अंगारे पर सुर्ख आग का, मेरे भाइयों अगर लोहे का कोई टुकड़ा या आग का अंगारा सुर्ख हो, कौन हिम्मत करेगा उसे अपने हाथ में ले ले, कौन हिम्मत करेगा अपने नंगे पांव उसके ऊपर रख दे, तो हिम्मत नहीं कर सकता। जितना यह मुश्किल होगा ऐसे ही अल्लाह तबारक व तआला के दीन पर टिकना, जमे रहना, कायम रहना इस्तिकामत के साथ मुश्किल हो जाएगा। वो हालात आने वाले हैं, उससे पहले नेकियां इकट्ठा कर लो, उससे पहले नेकियां इकट्ठा कर लो। तज़व्वुद मिन अद-दुनिया फइन्नका ला तदरी इज़ा जन्न लैलुन हल तईशु इला अल-फज्र फकम मिन सहीहिन मात मिन ग़ैरि इल्लतिन वकम मिन अलीलिन आशा हीन जानते कि जब तुम सो जाओगे तो सुबह भी तुम्हारी जिंदगी के साथ होगी या नहीं होगी। वरना देख लो दुनिया के अंदर कितने ऐसे लोग हैं जिनको कोई बीमारी नहीं थी, यकायक उनकी मौत आ गई, और कितने ऐसे बीमार थे जिनकी मौत की तमन्ना, जिनकी मौत की तवक्को लोगों ने छोड़ दी थी, और वो अल्लाह तबारक व तआला की मर्जी के मुताबिक लंबी मुद्दत तक जीते रहे। कुछ भी हो सकता है, इसलिए हमारी और आपकी जिम्मेदारी है कि हम क्या करें, इस वक्त से सबक सीखें, इस वक्त से सबक सीखें, इसे पैगाम लें। ये वक्त हमें कुछ कह रहा है, कुछ कह रहा है मेरे भाइयों, हमसे ये वक्त गुजरने वाला, ये सबक लेने की जरूरत है। और मेरे भाइयों एक अरबी शायर और भी मुझे उसकी उसका कलाम याद आता है, मिस्र का एक बहुत अजीम शान शायर है शौकी ज़ैद, वो कहता है दक्कातु कल्बिल मर्इ थाइलतु लहु इन्नल हयाता दक़ाइक़ु व सवानी फरफ़अ लि नफ्सिका बादि मौत बादा मौतिका ज़िक्रा फ़ज़िक्रु लिल इंसानी मौतुन हयातुल सानी। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के हदीसों की तर्जमानी है। शायर कहता है ये दिल की धड़कने, आदमी की दिल की धड़कने उससे ये कह रही है कि जिंदगी मिनटों और सेकंडों का नाम है, मिनटों सेकंडों का नाम है। ये हर हरकत कल्ब जब तक चल रही है, हर सेकंड ये पंपिंग हो रही है, हार्ट चल रहा है मेरे भाइयों, यही सेकंड सेकंड चलना, जब ये रुक जाएगा तो जिस सेकंड रुकेगा वो मौत होगी, उससे पहले के सेकंडों में तुम जिंदगी गुजार रहे थे। तो आदमी के हार्ट का जो मेरे भाइयों वो जो होता है ना, जो वो चलता है, उसकी जो धड़कने हैं, ये कह रही हैं हमसे, आपसे, सबसे कह रही हैं ये धड़कने कि जिंदगी दहाई वो सवानी यानी मिनटों सेकंडों का नाम है, हमें सबक लेने की जरूरत है। इसलिए अगर तुम चाहते हो कि मरने के बाद भी जिंदा रहो तो नेकियां करके दुनिया से जाओ, ताकि तुम्हें अल्लाह के बंदे दुआएं दे और अल्लाह की फरिश्ते तुम्हारे आमाल को नोट करके मेरे भाइयों लोगों में तस्करा तुम्हारा खैर का होता रहे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, सलफ के अकवाल आसार, और ये जो अकवाल है, ये जो मेरे भाई फरमुदात हैं, ये बताते हैं हमें कि हमें क्या करना चाहिए, हमें अपने इस गुजरने वाली जिंदगी से तेजी के साथ सबक हासिल करने की जरूरत है। आप याद करें हमारे और आपके नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखा करके जा रहे हैं, पैगाम दे करके जा रहे हैं। वो हदीस जो सही मुस्लिम के अंदर भी मौजूद है और दीगर कई किताबों के अंदर, अदब अल अदबुल मुफरद और दीगर किताबों के अंदर भी मौजूद है, उस रिवायत के अंदर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने दुआ करते हुए फरमाया, आपने फरमाया اللهم اصلح لي ديني الذي هو عصمت امري واصلح لي دنياي التي فيها معاشي واصلح لي اخرتي التي اليها معادي اللهم اجعل الحياه زياده لي في كل خير واجعل الموت راحه لي من كل شر। اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, آپ فرماتے ہیں جن کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے گئے ہیں, आप अलैहिस्सलाम की जबान से ये दुआ, ए अल्लाह तबारक व तआला मेरे दीन की इस्लाह फरमा दे, ए अल्लाह मेरे दीन की इस्लाह फरमा दे, दीन सुधार दे, दीन सवार दे, दीन को अच्छा कर दे। क्यों? अल्लज़ी हुवा इस्मतु अम्री, जो मेरे मामले की हिफाजत का जरिया है, मेरी जिंदगी के सारे मामला कब ठीक हो जाएंगे,
जब मेरा दीन दुरुस्त होगा, मेरा अकीदा दुरुस्त होगा, मेरा ईमान सही होगा, मेरा मनहज सही होगा, मैं सुन्नत की राह पर चलूंगा, सहाबा की जिंदगी और उनके बाद असलाफ की सीरत पर चलूंगा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ फरमाते हैं, ए अल्लाह मेरे दीन की इस्लाह फरमा दे, जिस जो दीन मेरी मामले की हिफाजत का जरिया है, मेरे मामले की इस्मत है, यानी अगर दीन दुरुस्त है तो सब दुरुस्त है, और अगर दीन ही गया गुजरा है तो दुनिया की सारी नेमतें कल क़यामत के दिन उसके खिलाफ हुज्जत बन जाएंगी। इसलिए तो इस्मत अम्र जो मेरे मामले की इस्मत है, और ऐ अल्लाह तबारक व तआला मेरी अल्लाह की दुआ करते हैं, दुनिया अल्लती फीहा माशी, और मेरी दुनिया की इस्लाह फरमा दे, मेरी दुनिया भी संवार दे, जिस दुनिया के अंदर मैं जी रहा हूं, फीहा माशी, जिसमें मैं जिंदगी गुजार रहा हूं, ये दुनियावी जिंदगी भी इसके अंदर रोजी रोटी कमाई सेहत अमन आफियत सब इसके अंदर शामिल है। आप दुआ करते हैं, अल्लाह मेरी दुनियावी जिंदगी जिसमें मैं जी रहा हूं इसको भी दुरुस्त कर दे, इसमें खैर दाखिल करमा फरमा दे, इसके अंदर भलाई डाल दे, ये अल्लाह फिर भी दुआ फरमाते हैं। और तीसरी दुआ फरमाते हैं, वास्लिह ली आखिरती अल्लती इलैहा मादी, और अल्लाह तबारक व तआला मेरी आखिरत संवार दे, मेरी आखिरत की इस्लाह फरमा दे, जिसकी तरफ मुझे पलट करके जाना है, आखिरत भी बना दे जहां मुझे लौट करके जाना है, यहां नहीं रहना है, दीन की इस्लाह होनी चाहिए, क्योंकि दीन के बगैर सारी चीजें बेकार हैं, और दुनिया जिंदगी में भलाई होनी चाहिए ताकि दीन पर अमल कर सकूं, और आखिरत संवार दे, क्योंकि असल फैसला तो आखिरत में होने वाला है। उसके बाद अल्लाह के नबी क्या कहा करते थे, आपने देखा दीन सबसे पहले है, उसके बाद ये हमारी जिंदगी, और उसके बाद आखिरत की फिक्र याद का तरीका था। उस बात आप कहते हैं, अल्लाहुम्मा ए अल्लाह तबारक व तआला, ये दुआ बड़ी प्यारी है, अल्लाहुम्मा जअलिल हयात ज़ियादतन ली फी कुल्ली खैर, ए अल्लाह तबारक व तआला इस दुनियावी जिंदगी को जो मुझे तूने अता फरमाई है, ये दुनियावी जिंदगी इसे भलाई में इजाफे का जरिया बना दे, भलाई में क्या हो जाए, खैर और भलाई में इजाफे का जरिया बना दे, यानी अगर मुझे एक साल जिंदगी और मिलती है तो सिर्फ जिंदगी का पीरियड नहीं बढ़ना चाहिए बल्कि नामे अमल में नेकियों का इजाफा भी होना चाहिए। एक दिन और जिंदगी मिलती है तो एक दिन के बराबर नेकी में भी इजाफा होना चाहिए। फला की मौत एक साल पहले हुई, मेरी जिंदगी एक साल दराज हुई, तो एक साल तक मुझे जो मजीद पीरियड मिला जिंदगी का, ये खाली नहीं जाना चाहिए, गुनाहों में नहीं भरना चाहिए, बल्कि खैर में इजाफे का, भलाई में इजाफे का, नेकियों में इजाफे का जरिया बनना चाहिए। वजालिल मौत राहत ली मिन कुल्ली शर, और मौत को हर बुराई से राहत का जरिया बना दी, यानी अगर जिंदा रहने में जिंदगी में नेकी नहीं मिल सकती है, नेकी में इजाफा करने वाली मेरी हालत नहीं है, तो मुझे मौत ही मेरे लिए बेहतर है, ऐ अल्लाह तबारक व तआला फिर मुझे मौत हो जाए ताकि कम से कम दुनिया की शर्म से, फसाद से, मुनकरात से, गुनाहों से, मासी से, जराइम से तो अपने आप को बचा पाऊंगा, और इस शर्म से राहत तो मुझे मिल जाएगी मौत के जरिए से। तो आप देखिए ये नुक्ता कि जिंदगी में जो भी मुद्दत बढ़ती है अमल में भी इजाफा होना चाहिए। अगर एक दिन हमें एक घंटा मौका मिला है तो नेकी में इजाफा होना चाहिए, क्योंकि हिसाब होगा, जर्रे जर्रे का हिसाब होगा, फमन यअमल मिसकाल ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यअमल मिसकाल ज़र्रतिन शर्रन यरा, एक जर्रा जिसने भलाई का किया होगा देखेगा अपनी आंखों से, एक जर्रा बुराई का किया होगा बदी का किया होगा देखेगा अपनी आंखों से। ये सूरत हाल है मेरे भाइयों, हम तो आपको सबको अल्लाह के सामने जवाबदेही करनी है, इसलिए हमें ये सबक लेना है मुरूर अय्याम से। ये बहुत कुछ बहुत बार बार सुनते हम लोग रहते हैं मेरे भाइयों कि नया साल आया तो जश्न मनाया जा रहा है, पिछले साल गया तो उसके आमद उसकी शुरू शुरू में जब वो आया था तो जश्न मनाया गया था, ये सब होता है, लेकिन हमें कभी सबक नहीं लेना चाहते कि जो साल गुजरा है मुबारकबादी हमने दी थी तो जरा जायजा भी लेकर के देखें कि मुबारक गुजरा भी कि नहीं गुजरा वो साल, हमने फिर मुबारकबादी देने वालों ने दी, अब उन्हें नहीं पता है कि जब साल खत्म होगा तो खत्म होने के वक्त जायजा भी लेना चाहिए कि नहीं, कि मुबारक गुजरा भी कि नहीं गुजरा, भलाई के साथ साल गुजरा भी कि नहीं गुजरा। ये क्या तरीका है कि मुबारकबादियां लोग दे रहे हैं और ईसाइयों की क्रिश्चनों की नक्काली करते हुए उनकी देखा देखी सारे काम करते हैं, जो असल काम है मुहासबे का, जायजा लेने का, अपनी जिंदगी से सबक लेने का, नेकियों में इजाफा करने का, फितनों से बच करके अपने आप को सेफ रख करके आमाल सालिहा करने का। और मेरे भाइयों ये सबक, ये जिंदगी, ये मुरूर अय्याम वक्त का गुजरना हमें इस बात का भी पैगाम दे रहा है कि हम जल्द से जल्द तौबा कर लें, तौबा सबसे पहले करें, क्यों, इसलिए कि तौबा का मौका चला न जाए कहीं,
ही मौका चला न जाए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया था दोनों बातें, कयामत कुबरा सुगरा दोनों का तज़किरा अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी हदीस में फरमा दिया। अल्लाह के नबी ने फरमाया अल्लाह यक़बलु तौबतल अब्द मा लम युग़र्रिर, अल्लाह तबारक व तआला बंदे की तौबा कबूल करता रहता है जब तक कि उसकी जान हलक में ना आ जाए, यानी मरने का टाइम लास्ट ना आ जाए। क्या मरने का टाइम आ गया, बाद में कहे अल्लाह मैं तौबा करना चाहता हूँ, अब तक तो बहुत बदअकीदा रहा, बहुत बदअमल रहा, बेनमाजी रहा, हराम हलाल करता रहा, कोई तमीज नहीं करता था, अल्लाह तौबा करता हूँ, तो आखिरी वक्त जब हो जाएगा ना, गरगरे का आलम जब हो जाएगा, जागनी का आलम जिसको इंतजार कहते हैं, अल्लाह तबारक व तआला उस वक्त तौबा कबूल नहीं फरमाता है। तो ये हमारी और आपकी सबकी निजी जो जिसको कहते हैं मौत कयामत सुग़रा, हमारी और आपकी मौत, मेरे भाई उससे पहले पहले तौबा कर लो, हमें नहीं मालूम है कि वक्त कब आ जाएगा। और उसके बाद कयामत कुबरा के बारे में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इशारा फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला बंदे की तौबा कबूल करता रहता है मालम तत्लुश्शम्सु मिन मग़रिबिहा, जब तक कि सूरज पश्चिम से न निकल जाए, यानी ये कयामत कुबरा के हवाले से अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अगर ये निशानी जाहिर हो गई तो फिर बंदे तौबा करेंगे, अल्लाह तबारक व तआला उनकी तौबा कबूल नहीं फरमाएगा। तौबा करने में जल्दी होनी चाहिए, तौबा करने में जल्दी होनी चाहिए, ताखीर नहीं होनी चाहिए। किस बात का इंतजार है, हमें कितने जमानत दी है कि हम इतने सालों तक जिंदा रहेंगे और फला फला काम फला फला वक्त कर लेंगे, इसकी कोई जमानत नहीं मेरे भाइयों। याद करो उस हदीस को जिसमें अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया था दो चीजों में लोग धोखे में है, दो चीजों में लोग धोखे में पड़े हुए हैं, ज्यादातर लोग धोखे में दिवाली में है, असहत वल फराग, सेहतमंद होना, तंदुरुस्ती जो मिली है उसमें इंसान गफलत का शिकार है, धोखे का शिकार है, वल फराग जो खाली वक्त है, वक्त है फुर्सत, वक्त फुर्सत है तो तौबा नहीं करते हम, ऐसा ना हो कि हालात मेरे भाइयों बदल जाएं, मौका ना बचे तौबा करने का। तो धोखा मखबूल दिवालियेपन का शिकार है। और अल्लाह के नबी ने फरमाया था इख्तनिम खमसन कबल खमसिन, पांच चीजों को पांच चीजों से पहले गनीमत समझो। उसमें क्या था मेरे भाइयों, बुढ़ापे से पहले जवानी को, मौत से पहले जिंदगी को, मालदारी मेरे भाइयों फख्र और मोहताजगी से पहले मालदारी को, और वक्त फुर्सत को बिजी हो जाने से पहले और मौत से पहले जिंदगी को गनीमत समझो। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत है। और इब्न उमर कहा करते थे, इब्न उमर कहा करते थे इदा असबहत फला तंतज़िर अलमसा व इदा अमसैत फला तंतज़िर अस्सबाह, शाम हो जाए तो सुबह का इंतजार मत करो, सुबह हो जाए तो शाम का इंतजार मत करो। ये सबक है, ये पैगाम है अल्लाह के कलाम की आयात से, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों से और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के सहाबे किराम की सीरत से, उनके अक़वाल से, कैसे वो रहा करते थे, कैसे जिंदगी गुजारा करते थे मेरे भाइयों। वो तो बहुत खैर का जमाना था। आपने कई हदीसों में इस अंदाज से बयान फरमाया मेरे साथियों तुम जिस दौर में जिंदगी गुजार रहे हो ये तो इतना अच्छा अच्छा दौर है, ये ऐसा दौर है, ये ऐसा दौर है, वसयाति अलैकुम ज़मान, मुस्तकबिल में ऐसा दौर आएगा जिसमें हालात बदतरीन हो जाएंगे। तो उस बेहतर से बेहतर दौर में जो सबसे बेहतर जमाना गुजरा है मेरे भाइयों, उस दौर में वो थे अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की तरबियत में रहकर उन सहाबा ने यह पैगाम हमें पहुंचाया है कि तुम्हें अपनी जिंदगी के एक एक लम्हे की कदर करने की जरूरत है, एक एक जिंदगी को गनीमत समझो, एक एक लम्हे को जिंदगी की गनीमत समझो मेरे भाइयों। हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रजी अल्लाह तआला को, और आखिरी बात है, अब्दुल्लाह इब्न मसूद रजी अल्लाह तआला को कहा करते थे मा नदमी मा नदिमतु अला शैइन नदमी अला यौमिन गरबत शम्तुहु, क्या कहते थे जितना मुझे इस मसले में नदामत होती है शर्मिंदगी होती है उतना किसी मसले में नदामत और शर्मिंदगी नहीं होती। किस मसले में, कहा उस मसले में कि जिस दिन मैं सुबह करूं सूरज निकले दिन शुरू हो और फिर गुजरते गुजरते दिन शाम हो जाए, दिन खत्म हो जाए, सूरज निकला था डूब जाए, मेरी जिंदगी से एक दिन तो कम हो जाए लेकिन मेरे नामे अमल में किसी नेकी का इजाफा ना हो। मुझे जितनी नदामत इस चीज पर होती है किसी और चीज पर नदामत नहीं होती। सहाबी किराम मेरे भाइयों जिनकी तादीर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाई, जिनकी फजीलत अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाई, अर्श से अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी मनकबतों का तज़किरा फरमाया, वो सहाबा इस तरह जिंदगी गुजारा करते थे। तो ये जो सुबह शाम का आना जाना है ना, इख्तिलाफुल लैली वन नहार इन फी खल्क़ अस्समावाति वल अर्ज़ वाख्तिलाफुल लैली वन नहार, जमीन और आसमान की तख्लीक में और दिन और रात के आगे पीछे आने जाने में, रात आगे उसके पीछे दिन, उसके पीछे रात उसके पीछे दिन, इस सिलसिला चल रहा है। इसके अंदर क्या है, लायतिल उल अलबाब
अकलमंदों के लिए निशानियां है, अकलमंदों के लिए इबरत है इसके अंदर। और यही इबरत है मेरे भाइयों कि अपनी जिंदगी की कदर समझें। ये वक्त मिलेगा नहीं मिलेगा कोई जमानत नहीं है, जो वक्त है उसे गनीमत समझ करके उसमें अपनी जिंदगी के लिए, जिंदगी में आखिरत के लिए नामे अपने आखिरत में के लिए मेरे भाइयों हम जखीरा इकट्ठा कर ले, हम आमाले सालेहा का जखीरा इकट्ठा कर लें, तौबा करके गुनाहों की माफी कर लें, अल्लाह तबारक व तआला से रो लें, गिड़गिड़ा लें और दुआ करें कि अल्लाह अगर एक साल जिंदगी मेरी दराज होती है तो इसका कोई भी लम्हा जाए ना हो जाए, मुनकरात में ना गुजर जाए, खैर में भलाई में नेकी में गुजरे, जिसके जरिए से अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ कामयाबी का दरवाजा खुल सके। मेरे भाई यही जिंदगी का खुलासा है, कुल नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत وانما توفون اجوركم يوم القيامه فمن زحزح عن النار وادخل الجنه فقد فاز وما الحياه الدنيا الا متاع الغرور। हर नफ्स को मौत का मजा चखना है, मुझको आपको सबको फला फला सबको मौत का मजा चखना है। और क्या होगा कयामत के दिन, क्या होगा? अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि तुम सबको अपने किए का पूरा पूरा बदला दे दिया जाएगा, अच्छाई का बदला अच्छा, बुराई का बदला बुरा दे दिया जाएगा। और उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया وما الحياه الدنيا الا متاع الغرور, दुनियावी जिंदगी धोखे का सामान है। कामयाब वो है जो जन्नत वाले जहन्नम से बच जाए, कामयाब वो है जो जन्नत से सरफराज हो जाए, जहन्नम से अपने आप को बचा ले, वो कामयाब है। तो असल कामयाबी, उस कामयाबी के लिए दौड़ो, उस कामयाबी के लिए कोशिश करो, अपनी जिंदगी के घंटे मिनट सेकंड की कदर करो, इसे जोड़ो कबल इसके कि हमारे खिलाफ जोड़ा जाए। आसिबू अनफुसकुम कबल अन तुहासबू, अपने नफ्सों का हिसाब लो कबल इसके कि कयामत का दिन आ जाए और हमारा हिसाब लिया जाए। आज अमल करने का दिन है, हिसाब किताब लेने वाला नहीं है कोई, कल जब कयामत आ जाएगी, मौत आ जाएगी तो हमारा हिसाब होगा, हमें अमल करने की मोहलत नहीं दी जाएगी। मेरे भाइयों अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हमें मुरूर अय्याम से ये सबक लेने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला सालों के, महीनों के, हफ्तों के आने जाने से हमें इबरत लेने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह अज़्ज़ोजल हमें और आपको अपने ईमान व अकीदे की इस्लाह की तौफीक अता फरमाए, हमें अपने अमल की, अपने इबादात की, मामलात की इस्लाह की तौफीक अता फरमाए। एक पैगाम ये भी है कि अल्लाह के हक की बात तो हम करते हैं, नमाज रोजे कर लो, लेकिन इसके साथ बंदों के हक को चुका करके जाना कबल इसके कि क़यामत का दिन आ जाए, जिस दिन दिरहम और दीनार का हिसाब नहीं होगा, जिस दिन इंसान के नेकियों बदियों का हिसाब और किताब होगा, जिसका किसी पर कोई हक हो, जिसके ऊपर किसी का कोई हक हो, उसे चाहिए कि वो उसे पहले ही हलाल कर ले, हलाल कर ले, यानी या तो दे करके अदा कर दे, छुट्टी ले ले, और या तो क्या कर ले, या तो उसे माफ करवा ले, वो माफ कर दे, इसके सिवा कोई तीसरा ऑप्शन नहीं है मेरे भाई। कबल इसके कि वो क़यामत का दिन आ जाए, तो मलायकुनु दिनारुन वला दिरहम, जिस दिन दिरहम और दिनार और दिरहम नहीं होंगे, बल्कि हसनातुन व सय्यिआत, नेकियों और बदियों के जरिए से हिसाब किताब। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें और आपको इन इस मुरूर अय्याम से इबरत और नसीहत हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह अज़्ज़ वजल हमें उन आमाल की तौफीक बख्शे जो उसकी रिजा, उसकी मगफरत और जन्नत का जरिया हो, उन कामों से, आमाल से अल्लाह ताला हमें बचने की तौफीक अता फरमाए जो उसके गज़ब, उसके इक़ाब और उसकी जहन्नम का सबब और जरिया हो। आमीन रब्बिल आलमीन, सल्लल्लाहु वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد، سبحان ربك رب العزه عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله.